Good morning, class. I welcome you again to this lecture of tool engineering. The very first unit that we are studying is the theory of metal cutting. Means how do we cut a metal? We have seen what are the different kinds of manufacturing processes. So we have basically seen there is joining, forming, welding, then metal removal, then machining, then heat treatment. So there are different seven categories, and in these seven categories we have approximately 84 different kinds of manufacturing processes. Then we have seen what do you mean by a single point cutting tool. We have seen the different points of cutting tool, different types of cutting tools like rotary, multi-point, then reciprocating, then rotary and reciprocating. So milling tool, drilling tool, then turning tool, then broach, and so many things. And then we have studied the geometry of the single point cutting tool. What was that single point cutting tool? The single point cutting tool is the tool which we used for turning operation over the lathe. That is, this is a very application, common application we all have seen. That is, we have seen it. That is, we have used the single point cutting tool in the turning operation. That is what we have seen. So we have seen the geometry of the single point cutting tool. In the geometry, we have seen various things like what is the body of tool, what is the shank of tool, what is the face of tool, what is the base of tool, what is the nose, then what are the cutting edges, the side cutting edge, the end cutting edge, then the flank, then what do you mean by the rake angle, then we have two rake angles, back rake angle, side rake angle, then we have lip angle, we have cutting edge, side cutting edge angle, end cutting edge angle, then again we have side clearance angle, end clearance angle, relief angle. So all these things we have seen about the single point cutting tool geometry, and we know the effect of this. When we increase the rake angle, then the cutting speed will be more required, because the less will be the rake angle, the more will be the tool in contact with the particular workpiece material, and vice versa for the lip angle. If the lip angle is more, then the tool material, the tool is more in contact with the workpiece material. Then clearance angle are provided for the flow of chip, so that the tool material should not contact the additional, so that there should be proper thrust force exerted and there should be clearance. That means the except the cutting edges, the other edges should not rub against the tool and the material. Then we have seen the nomenclature of the tool. So we have seen so many types in it in the nomenclature. That is ASA, that is American Standards Association or ANSI. Then we have seen that is British system, we have seen the international system, and so on. Now again we have seen what do you mean by orthogonal cutting and oblique cutting. Orthogonal cutting matlab kya hota aur oblique cutting matlab kya hota, wo bhi humne dekha. What do you mean by orthogonal and what do you mean by oblique, aur uske baad mein fir hum logo ne dekha tha what are the different types of chip forming process. What is chip formation? So what are the different kinds of chips formed? Chips matlab kon kon si bani thi? The continuous chips, the discontinuous chips, the continuous chips with built up edges, so this, then the serrated chips. So ye humne dekha tha kis conditions mein ye chips produce hoti hai. Uske baad mein humne dekha tha what are the reference plane systems, coordinate system and the reference plane system. Usme humne do dekhi thi, orthogonal and the coordinate reference plane system. अब उसके बाद में फिर हमने देखा था व्हाट आर द डिफरेंट फोर्सेस एक्टिंग ऑन अ सिंगल पॉइंट कटिंग टूल. तो वो हमने रिजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस किया था, दैट इज द रिजल्टेंट आर हाउ यू कैलकुलेटेड, इट इज इक्वल टू अंडर रूट एफ टी स्क्वायर प्लस एफ आर स्क्वायर प्लस एफ ई स्क्वायर. ये एक फॉर्मूला भी हम लोगों ने देखा था. व्हाई आई एम टेलिंग ऑल दिस थिंग्स, बिकॉज इट हैज बीन लॉन्ग दैट वी हैव टू रिवाइज ऑल दिस थिंग्स. टुडे वी विल रिवाइज ऑल दिस थिंग्स, ताकि ये जब क्लियर होगा तो इसके बाद का एक छोटा सा टॉपिक है ये टूल वेयर, वी विल सी इट, एंड देन फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड्स वी कैन गो फॉर द एनालिटिकल थिंग्स. जो हमको एनालिटिकल पार्ट करना है, दैट मीन्स डिराइविंग ऑफ इक्वेशंस, डिराइविंग ऑफ सर्टन इक्वेशंस और रिजल्ट्स और सर्टन फॉर्मुलेज, दैट वी आर गोइंग टू डू फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर. सो वी आर रिवाइजिंग इट ए लिटिल बिट इन डिटेल हियर. तो वो हमने देखा था व्हाट आर द फोर्सेज एक्टिंग ऑन सिंगल पॉइंट कटिंग टूल, रिजल्टेंट उसका कैसे निकलता है वो हमने पता किया था. उसके बाद में वी हैव सीन हाउ डू यू कैलकुलेट द टूल लाइफ. टूल लाइफ आप कैसे कैलकुलेट करते हो, उसके थ्री टाइप्स होते हैं. दैट इज द टाइम बिटवीन द टू सक्सेसिव ग्राइंडिंग्स, द नंबर ऑफ कंपोनेंट्स ग्राइंड बिटवीन द टू सक्सेसिव ग्राइंडिंग्स, और द वॉल्यूम ऑफ मटेरियल रिमूव्ड. एंड हाउ डू यू कैलकुलेट द वॉल्यूम ऑफ मेटल रिमूव्ड, वी हैव डेवलप फॉर इट. देन वी हैव सीन व्हाट आर द डिफरेंट प्रॉपर्टीज अ टूल मटेरियल शुड हैव, व्हाट आर इट्स कैरेक्टरिस्टिक्स, व्हाट डू यू मीन बाय हॉट हार्डनेस,
what do you mean by wear resistance, then what is impact strength, what is toughness, what is hardness. उसके बाद फिर हमने देखा इस क्या होनी चाहिए. उसके बाद हमने देखा था वॉटर द कटिंग फ्लूइड्स. कटिंग फ्लूइड्स क्या क्या होने चाहिए. कटिंग फ्लूइड्स में मतलब वाटर है, सोल्यूबल ऑयल्स है, केमिकल्स है एंड सो मेनी थिंग्स. देन लास्ट कंसेप्ट वी हैव सीन मशीनेबिलिटी इंडेक्स. दैट इज द मोर द पर्टिकुलर मटेरियल इज मशीनेबल, मतलब जितना इजीली है वो मशीन हो सकता है, इतना रहता है उसका मशीनेबिलिटी इंडेक्स. अब यहां तक देखने के बाद द नेक्स्ट टॉपिक वी आर सीइंग दैट इज टूल वियर. वियर तो हम सभी को पता है, वियर मतलब कि जैसे धीरे धीरे यूज होते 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 खत्म हो जाना. सो दैट इज कॉल्ड एज वियर, मतलब एक लिमिट के बाहर अगर आप एग्जॉस्ट हो जाओ तो दैट यू से यू आर वियर्ड आउट. हम वियर आउट हो गए, सो दैट इज वियर. तो कॉमन मैकेनिज्म सपोजेबल टू बी फॉर द रिस्पॉन्सिबल फॉर कॉजिंग वियर आर द फॉलोइंग. एब्रेशन, तो सबसे पहला वियर आता एब्रेशन. एब्रेशन मतलब क्या होता है, जब कोई चीज ऐसी घसती आपस में तो जब फ्रिक्शन की वजह से फिर उसमें डिस्टॉर्शन आएंगे, चेंजेस आएंगे, दैट इज कॉल्ड एज एब्रेशन. इट इज अ टाइप ऑफ मैकेनिकल वियर. अंडर दिस मैकेनिज्म हार्ड मटेरियल्स ऑन द अंडर साइड ऑफ द स्लाइडिंग चिप विच आर हार्डर देन द टूल मटेरियल प्लॉफ इन टू द रिलेटिवली सॉफ्टर मटेरियल ऑफ द टूल फेस एंड रिमूव मेटल पार्टिकल्स बाय मैकेनिकल एक्शन. ये देखो यहां पर क्या करते कि ये जो रिमूव पार्टिकल्स बाय मैकेनिकल एक्शन, सो दैट इज द थिंग दैट इज इंपॉर्टेंट पार्ट. कि यहां पर क्या हो रहा कि टूल की जो एक सॉफ्टर साइड, मतलब ऐसा था कि चिप की जो है हार्ड है जो टूल मटेरियल से, वो जो चिप है जो टूल मटेरियल से हार्डर है, टूल सॉफ्ट है, वहां पर जाकर वो प्लॉफ, वहां पर जाकर मतलब वो चिपक जाती, तो वहां पर जाकर घसती, तो उसकी वजह से क्या होता, वहां से वो टूल का मटेरियल रिमूव करती बाय मैकेनिकल एक्शन. मतलब जो चिप्स है वो हार्ड है, दे आर हार्डर एंड दे रिमूव द मटेरियल फ्रॉम द टूल. सो दैट इज एब्रेशन वियर, उसको हम लोग बोलते हैं एब्रेशन वियर. द मटेरियल ऑफ द टूल फेस इज सॉफ्टन्ड ड्यू टू हाई टेम्परेचर. द हार्ड पार्टिकल्स प्रेजेंट ऑन द अंडर साइड ऑफ द चिप मे बी फ्रेगमेंट्स ऑफ हार्ड टूल मटेरियल, ब्रोकन पीसेस ऑफ बिल्ट अप एज विच आर स्ट्रेन हार्डन, एक्सट्रीमली हार्ड कॉन्स्टिट्यूएंट्स लाइक कार्बाइड्स, ऑक्साइड्स, स्केल्स एक्सेट्रा प्रेजेंट इन द वर्क मटेरियल. क्या होता है जब एक्सेसिव टेम्परेचर वहां पर प्रोड्यूस होते बिकॉज ऑफ फ्रिक्शन, तो टूल मटेरियल कैसा होता, वो सॉफ्ट हो जाता. जब टूल मटेरियल सॉफ्ट हो जाता तो जो हार्ड पार्टिकल्स रहते चिप में प्रेजेंट रहते, मतलब जो आपकी चिप रिमूव हो रही उसके जो हार्ड पार्टिकल्स रहते वो जाके वहां पर टूल के मटेरियल को जो सॉफ्ट हो गया उससे चिपक जाते और वहां पर मैकेनिकल एक्शन से उसको रिमूव करते, मतलब वो घस के रिमूव करते. यानी एक सिंपल है कि जैसे हमने एक हार्ड मटेरियल से एक सॉफ्ट मटेरियल को बहुत घसा तो क्या होगा, वो सॉफ्ट मटेरियल रिमूव होगा. तो उसी तरह से टूल का मटेरियल रिमूव होना शुरू होता, तो इसको हम बोलते हैं एब्रेशन वियर. अभी जो हार्ड पार्टिकल्स है जो टूल मटेरियल के, वो क्या हो सकते हैं, जो चिप के हार्ड पार्टिकल्स है, फ्रेगमेंट्स ऑफ हार्ड टूल मटेरियल, टूल मटेरियल के पार्टिकल भी हो सकते जो हार्ड है जिसके टुकड़े हो गए जो चिप पर आके बैठ गए, ब्रोकन पीसेस ऑफ बिल्ट अप एज विच आर स्ट्रेन हार्डन. अब हमने देखा था जब चिप्स बनती तो बिल्ट अप एजेस जो बनती उसके ऊपर, मतलब ऐसा है कि चिप की एजेस बनते जाएंगे और टूटती चले जाएंगी लेकिन वो एजेस फॉर्म होती जाएंगी, तो ये जो एजेस फॉर्म होंगी वो हो सकती या फिर कार्बाइड्स, ऑक्साइड्स, स्केल्स एटसेट्रा जो वर्क मटेरियल में रहता, क्योंकि हमको पता है वर्क मटेरियल में कार्बन रहेगा, ऑक्सीजन रहेगा और भी कुछ चीजें रहेंगी, तो उसके जो फिर पार्ट्स है हो सकता है ऑक्साइड्स है, मतलब वो एक पर्टिकुलर मटेरियल का छोटा सा पार्ट है वो उसमें ऑक्साइड्स है, तो वो कैसा, उसमें कार्बाइड्स है तो बहुत स्ट्रांग है, बहुत हार्ड है, तो वो क्या करेगा, वो ये टूल मटेरियल पे जाके वहां पर टूल मटेरियल को रिमूव करेगा, तो इसको हम लोग बोलेंगे एब्रेशन वियर. तो एब्रेशन मतलब वेरी सिंपल कि जब वो रब होगा तो रब करेगा, क्या रब होगा, चिप्स, तो चिप्स में जो रहेगा टूल जैसे ऑक्साइड्स, कार्बाइड्स, फ्रेगमेंट्स, जो भी हार्ड मटेरियल रहेगा वो टूल के सॉफ्ट मटेरियल पे ऐसा जब रब होगा तो टूल का मटेरियल रिमूव होगा, दैट वियर विल बी कॉल्ड एज एब्रेशन वियर. सेकेंड आता एडेशन. एडेशन तो हम सभी को पता है, एडेशन मतलब क्या होता है, जैसे हम लोग यूज करते ना फेविकॉल इज एन एडेसिव. एडेसिव मतलब फिर वो जो ज्वाइंट करने के लिए होता है उसको हम लोग बोलते हैं एडेसिव. तो इसमें क्या होगा कि चिप के ऊपर वो चीजें आके कुछ तो भी जमा हो जाएगी, चिप के ऊपर आके कुछ तो भी चिप जमा होगी, मतलब एडियर होगी सरफेस पे, इसलिए हम लोग इसको बोलते हैं एडेशन. तो एडेशन ड्यू टू द एक्सेसिव प्रेशर अ लॉट ऑफ फ्रिक्शन ऑकर्स बिटवीन द स्लाइडिंग सरफेस ऑफ द चिप एंड द टूल फेस. वी नो दैट द प्रेशर, एक्सेसिव प्रेशर, प्रेशर बहुत ज्यादा रहता, बहुत ज्यादा फ्रिक्शन होता, तो इट ऑकर्स बिटवीन द स्लाइडिंग सरफेस एंड द चिप टूल फेस. जो चिप है जो टूल का फेस है यहाँ पर बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन होगा. दिस गिव्स राइज टू एन एक्सट्रीमली हाई लोकलाइज्ड टेम्परेचर कॉजिंग मेटेलिक बॉन्ड बिटवीन द मटेरियल ऑफ द टूल फेस एंड द चिप.
अब ये जो एक्सट्रीमली हाई टेम्परेचर्स हो गए इसकी वजह से, क्योंकि बहुत ज़्यादा फ्रिक्शन है, बहुत ज़्यादा प्रेशर है, इसकी वजह से टेम्परेचर्स एकदम एक्सट्रीमली हाई होगा। इसकी वजह से क्या होगा कि उनके बीच में एक बॉन्ड बनेगा, कॉजिंग मेटेलिक बॉन्ड। तो ये क्या होगा, बट द सर्फेस ऑफ बोथ चिप अंडर साइड एंड टूल फेस ऑल दो अपेयर टू बी स्मूथ अपेरेंटली आर माइक्रोस्कोपिकली रफ, देयर फॉर कॉन्टैक्ट बिटवीन दिस सर्फेस नॉट ट्रूली अ कॉन्टैक्ट बट अ पॉइंट। अब देखो अब क्या हो रहा है, यहाँ पर जब एक्सेसिवली हाई टेम्परेचर हो गए तो इन दोनों के बीच में एक मेटेलिक बॉन्ड तैयार हुआ, और ये जो हमको जो स्मूथ सर्फेस दिख रहा है ये एक्चुअली कैसे है, ये स्मूथ सर्फेस नहीं है। तो इसके बीच में जो एक सर्फेस कॉन्टैक्ट है ना, दिस वॉज नॉट ट्रूली ए कॉन्टैक्ट अ सर्फेस कॉन्टैक्ट। तो ये सर्फेस ऐसे स्मूथ नहीं है ताकि इनका स्मूथ कॉन्टैक्ट हो, वो कैसा एक पॉइंट कॉन्टैक्ट है। एंड ड्यू टू दिस द चिप टूल फिर इंटरफेस में टेक्स प्लेस बिटवीन में एट द कॉन्टैक्ट पॉइंट इन फॉलो स्पॉट वेल्ड्स, व्हेन द चिप स्लाइड्स दिस वेल्ड्स आर ब्रोकन बट दिस सेपरेशन इज अलॉन्ग द लाइन ऑफ कॉन्टैक्ट एंड स्मॉल पोर्शन ऑफ वेल्डेड टूल कॉन्टैक्ट इज कैरिड अवे, द स्मॉल पार्टिकल्स ऑफ टूल फेस कंटिन्यू टू बी सेपरेटेड थ्रू दिस फिनामिना एंड कैरिड अवे बाई चिप एडिशन टू इट्स अंडर साइड, द अमाउंट ऑफ मटेरियल सो ट्रांसफर फ्रॉम द टूल फेस टू द चिप विल डिपेंड अपॉन द कॉन्टैक्ट एरिया एंड रिलेटिव हार्डनेस ऑफ द टूल। मतलब बेसिकली क्या हो गया, यहाँ पर आप लोग देख सकते हो, इसको एकदम सिंपल वर्ड से मैं समझाता हूँ। यहाँ पर आप देख रहे हो दिस वन दिस वन दिस वन, क्या हो गया, एक्सेसिवली हाई प्रेशर है, ये जब यहाँ से रिमूव हो रहा है एक्सेसिवली हाई प्रेशर है, तो प्रेशर की वजह से टेम्परेचर ज़्यादा है। तो जब इतना ज़्यादा टेम्परेचर राइज हो गया दोनों के भी, टूल के भी और वर्कपीस मटेरियल के भी, तो उनके बीच में एक मेटेलिक बॉन्ड बना है। तो वो जो मेटेलिक बॉन्ड बना है उसकी वजह से क्या हो रहा है, वो एक्चुअली जो हमको लग रहा था कि वो सर्फेस स्मूथ है लेकिन वो सर्फेस रफ है, तो इसलिए वहाँ पे सर्फेस कॉन्टैक्ट नहीं है, वो पॉइंट कॉन्टैक्ट है उन दोनों के बीच में। और इसकी वजह से क्या होगा, वो पर्टिकुलर पॉइंट पर एक छोटे छोटे वेल्ड जैसे बन जाएंगे, मतलब उस पर मटेरियल अडियर हो जाएंगे, जैसे मैंने बताया ना कि टूल के ऊपर मटेरियल अडियर हो जाएंगे, आके चिपक जाएगा, ऐसा मटेरियल आके चिपकेगा। यानी एकदम साफ एकदम एकदम सिंपल वर्ड्स में इसको बोले तो वर्क पीस मटेरियल या चिप का जो मटेरियल हो टूल पे आके चिपक जाएगा, उनके बीच में कुछ बॉन्ड बनेगा और बाद में वो कैरी अवे हो जाएगा। तो वो क्या होगा, जब वो हाथ से रिमूव होगा वो जो चिपका हुआ मटेरियल रिमूव होगा तो इट विल ऑल्सो रिमूव द टूल मटेरियल विथ इट, मतलब वो जो पर्टिकुलर मटेरियल टूल पे डिपॉजिट हुआ वो टूल मटेरियल भी साथ में रिमूव करेगा। सो दैट विल बी कॉल्ड एज एडिशन वियर, ड्यू टू दिस अ स्मॉल पोर्शन ऑफ वेल्डेड टूल कॉन्टैक्ट इज कैरिड अवे बाय द स्लाइडिंग चिप, द स्मॉल पार्टिकल्स फ्रॉम द टूल फेस कंटिन्यू टू बी सेपरेटेड एंड कैरिड अवे बाय एडिशन। तो ये जो फिर होगा, जैसे जितना सपोज जितना बड़ा जो वेल्ड है, सपोज अगर आप यहाँ पे देखते, अगर इतना बड़ा यहाँ पर वेल्ड बनता था तो यहाँ से पूरा का पूरा मटेरियल कैरी हो जाता था। अगर ये वेल्ड सपोज इतना बड़ा है, अगर सपोज यहाँ पे इतना इतना वेल्ड इसके बीच में जम गया तो यहाँ का पूरा मटेरियल टूल का रिमूव होता था। तो मतलब क्या हो रहा, टूल पे वो एडियर हो रहा मटेरियल, आके वो चिपकता मटेरियल और उसके साथ फिर वो कैरी करता उसको जब वो ब्रेक होता, तो इसलिए इसको बोलते हैं एडिशन वियर, इसलिए इसको बोलते हैं एडिशन वियर। एब्रेशन वियर में सिर्फ घस के हो रहा था, यहाँ पर क्या हो रहा, डिपॉजिशन हो रहा टूल के ऊपर, तो टूल पे डिपॉजिट होने के बाद वो मटेरियल वहाँ से निकल रहा। आई होप यू पीपल आर गेटिंग इट कि इसमें दोनों में डिफरेंस क्या है। थर्ड आटा डिफ्यूजन। अब डिफ्यूजन तो हम लोग को हमने ऑलरेडी पढ़ा हुआ है, सॉलिड स्टेट डिफ्यूजन विच कंसिस्ट ऑफ ट्रांसफर ऑफ एटम्स इन अ मेटेलिक क्रिस्टल लैटिस विच इज अनदर कॉज ऑफ वियर, द ट्रांसफर ऑफ एटम टेक्स प्लेस एट एलिवेटेड टेम्परेचर्स फ्रॉम द एरिया ऑफ हाई कॉन्सेंट्रेशन टू द एरिया ऑफ लो कॉन्सेंट्रेशन। डिफ्यूज दो चीज़ें वो तो हमको पता ही है कि हाई कॉन्सेंट्रेशन से लो कॉन्सेंट्रेशन पे जो जंप करते हैं एटम्स वो हमने ऑलरेडी देखा हुआ है, दैट इज वो तो हमको ऑलरेडी पता है। वॉट डू यू मीन बाय दैट डिफ्यूजन, वी हैव ऑलरेडी सीन दैट। सो हियर जो सॉलिड स्टेट डिफ्यूजन इट कंसिस्ट ऑफ ट्रांसफर ऑफ एटम्स इन मेटल क्रिस्टल लैटिस इज अनदर कॉज ऑफ वियर, तो ये डिफ्यूजन की वजह से भी वियर होता है। अब हम देखते हैं डिफ्यूजन की वजह से कैसा होता। द मेटल एटम्स आर ट्रांसफॉर्म्ड, हियर यू कैन सी द मेटल एटम्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम द टूल मटेरियल टू द चिप मटेरियल एट द पॉइंट ऑफ कॉन्टैक्ट, दिस बिकम्स द सर्फेस स्ट्रक्चर ऑफ द कटिंग टूल एंड मे अल्टीमेटली लीड टू फेलियर। ये यहाँ पे देखते हैं जो इतना पार्ट है, दिस वन यू कैन रीड, ये यहाँ से पढ़ते हम लोग, द मेटल एटम्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम द टूल मटेरियल टू द चिप मटेरियल एट द पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट। टूल मटेरियल का मेटल कहाँ पर जाकर कॉन्टैक्ट हो रहा है, आर ट्रांसफर्ड, कहाँ पर ट्रांसफर्ड हो रहा है, मतलब टूल मटेरियल से जा रहा हूँ, टूल से जा रहा हूँ मटेरियल की तरफ, वर्कपीस की तरफ। यानी साफ शब्दों में बोले तो टूल से वो मटेरियल, मतलब वो मटेरियल जो रिमूव हो रहा, स्मॉल पार्टिकल्स रिमूव हो रहे और जा रहे बाहर। तो अगर टूल से मटेरियल रिमूव हो रहा मतलब क्या हो रहा, टूल कम होते जा रहा, खत्म होते जा रहा, टूल धीरे धीरे कम कम होते जा रहा, तो इट विल रिड्यूसिंग, इट इज रिड्यूसिंग, तो वन डे इट विल
फेल, फेल मतलब फिर उसकी धीरे धीरे टिप्स पर से मटेरियल रिमूव होना शुरू हो गया, तो टिप ब्लंट हो जाएगी, एजेस बन जाएगी, वहाँ पर राउंडिंग प्रॉपर नहीं होगा, शार्पन प्रॉपर नहीं रहेगा, कीननेस कम हो जाएगा, तो इसकी वजह से क्या होगा, टूल की ज्योमेट्री भी फर्क पड़ेगी, तो ये टूल क्या होगा डायरेक्टली इट विल फेल, क्योंकि इसका टूल का स्ट्रक्चर ही बदल जाएगा, तो इसके जैसे टूल क्या हो जाएगा, फेल हो जाएगा, तो इसको हम लोग बोलते हैं डिफ्यूजन। लेकिन ये क्यों हो रहा, ये इसलिए हो रहा वहाँ पर क्योंकि जहाँ पर जो कॉन्सेंट्रेशन ज़्यादा है, इसका डिफ्यूजन का मतलब क्या होता है कि जहाँ पर हायर कॉन्सेंट्रेशन है वहाँ से एटम्स फ्लो होते क्रिस्टल लेटेस में लोअर कॉन्सेंट्रेशन पे। ये आपने प्रोबेबली मेटलर्जी में बहुत डेप्थ में ये चीज़ें देखी होगी, बट यहाँ पर सिर्फ हमको इतना समझना ज़रूरी है, ओनली दिस मच पार्ट, कि यहाँ पर जो दिया है द ट्रांसफर ऑफ आइटम टेक्स प्लेस एट एलिवेटेड टेम्परेचर फ्रॉम एरिया ऑफ हाई कॉन्सेंट्रेशन टू लो कॉन्सेंट्रेशन। ये देखो, फ्रॉम हाई कॉन्सेंट्रेशन टू दैट ऑफ लो कॉन्सेंट्रेशन, मतलब जहाँ पर हाई कॉन्सेंट्रेशन है वहाँ से फ्लो हो गए वो लो कॉन्सेंट्रेशन की तरफ। और ये क्यों हो गए, ये अगेन दिस विल हैपन बिकॉज ऑफ एक्सेसिव दैट इज एलिवेटेड टेम्परेचर्स। तो हमको ये तो समझ में आ गया कि जब यहाँ पर टूल के और मटेरियल के बीच में फ्रिक्शन होता तो वहाँ पे बहुत ज़्यादा टेम्परेचर्स आता, तो वो टेम्परेचर की वजह से टूल के वियर होते। तो पहला वियर था एब्रेशन वियर होता घिसने की वजह से, दूसरा वियर होता कि टूल पे स्पॉट्स बन जाते, मतलब टूल पे मटेरियल जाके चिपक जाता, वेल्डिंग टाइप हो जाती वहाँ की, और फिर वो वेल्डेड मटेरियल जब रिमूव होता तो अपने साथ वो टूल के मटेरियल को भी लेके चले जाता, तो वो होता था एडिशन वियर। डिफ्यूजन में क्या हो रहा, डिफ्यूजन में टूल मटेरियल्स जहाँ पे टूल का हाई कॉन्सेंट्रेशन है वहाँ से वो मटेरियल की तरफ उसमें से एटम्स मूव हो रहे, तो इसकी वजह से भी टूल मटेरियल खत्म होते जा रहा। तो ये क्या हो गया फिर, इन सच कंडीशन द मेटल एटम्स आर ट्रांसफर्ड फ्रॉम द टूल मटेरियल टू चीप मटेरियल एट द पॉइंट्स ऑफ कॉन्टैक्ट, दिस वीकर्स द स्ट्रक्चर ऑफ द कटिंग टूल, और इसके जैसे टूल फेल हो सकता, क्योंकि अगर सिंपल है कि आपका धीरे धीरे आपका मटेरियल रिमूव होते चले जा रहा, तो आपका ज्योमेट्री डेंट हो गया, आपका स्ट्रक्चर खराब हो गया, और आपका जो आपका प्रॉपर्टीज थे मैकेनिकल प्रॉपर्टीज और जो आपका स्ट्रेंथ था वो कम कम हो गया, तो बट ऑब्वियसली इट द टूल इज गेटिंग वियर्ड, तो इस केस एक दिन वो टूल फेल हो जाएगा। अब देखो, अमाउंट ऑफ डिफ्यूजन डिपेंड्स अपॉन द टेम्परेचर एट द कॉन्टैक्ट एरिया बिटवीन द टूल फेस एंड द चिप, इट इज बट ऑब्वियस कि कॉन्टैक्ट काय के बीच में, टूल फेस और चिप के बीच में, तो मतलब ये ऐसी चिप फ्लो हो रही थी, सपोज ये चिप फ्लो हो रही लाइक दिस, ये चिप है और यहाँ पे ये टूल है, ये सपोज ये टूल है ये चिप है, ये ऐसी चिप फ्लो होती रही थी, ये टूल कंटिन्यू वर्क कर रहा, चिप इज फ्लोइंग लाइक दिस, तो जितना ज़्यादा कॉन्टैक्ट आएगा, तो ये कॉन्टैक्ट के लिए हम लोग क्या करते, रेक एंगल प्रोवाइड करते थे, बैक रेक क्यों रहता, ताकि चिप को फ्लो होने को रास्ता मिले, थोड़ा सा रिलेट करने की कोशिश करना, ये थ्योरी से हम लोग ख्याल में आता, तो ये ऐसा मूव होता वहाँ से, तो जितना ज़्यादा कॉन्टैक्ट रह गया उतना ज़्यादा फ्रिक्शन, उतना ज़्यादा टेम्परेचर्स और उतना ज़्यादा डिफ्यूजन होगा। द पीरियड ऑफ कॉन्टैक्ट, जितने देर उनके बीच में कॉन्टैक्ट रहेगा, एंड द बॉन्डिंग एफिनिटी, और अगर सपोज दोनों मटेरियल ऐसे रहे कि वो एक दूसरे की एफिनिटी, तो आपको पता चलता है ना, जैसे दो मटेरियल जो आराम से केमिकल एफिनिटी जिसको बोलेंगे कि वो आराम से बाइंड हो सकते, जैसे हमको आटा में पानी मिला दिया तो ऑब्वियसली वो बन जाते, उसके हम रोल्स बना सकते, उसको मजबूत कर सकते, फेविकॉल किसी चीज़ में मिला दिया, लेकिन अगर सपोज आपको दो स्टील के ग्लास एक दूसरे में मिक्स करना है तो वो होंगे क्या, नहीं। एग्जाम्पल का मतलब समझाना इतना ही है कि जो एफिनिटी रहती है, मतलब द प्रॉपर्टी ऑफ मटेरियल टू गेट मिक्स्ड, तो उनकी एफिनिटी कितने, मतलब मेटल जो इलेक्ट्रॉन्स का ट्रांसफर है, एटम्स का ट्रांसफर है, वो कहाँ पर हो सकता, सो दैट इज द थिंग। तो कितना एफिनिटी है टूल मटेरियल और वर्कपीस मटेरियल के बीच वो पार्ट में, टेम्परेचर कितना और कितनी देर के लिए उनका कॉन्टैक्ट बना रहेगा, तो ये जो होगा वियर, दिस इज कॉल्ड एज डिफ्यूजन। इस वियर को हम लोग क्या बोलेंगे, इस वियर को हम लोग बोलेंगे डिफ्यूजन। द फेवरेबल कंडीशन फॉर डिफ्यूजन इज प्रोवाइडेड बाई द राइज इन लोकलाइज टेम्परेचर ओवर द एक्चुअल कॉन्टैक्ट एरिया। इन सच अ कंडीशन द मेटल आइटम्स आर ट्रांसफॉर्म्ड फ्रॉम द टूल मटेरियल टू द चिप मटेरियल, और इसके जो टूल फेलियर हो सकता। तो आई होप यू अंडरस्टूड इट, दिस इज अबाउट डिफ्यूजन, मतलब एब्रेशन, एडिशन, डिफ्यूजन, और उसके बाद में फिर एक लास्ट वाला है, दैट इज केमिकल वियर। तो केमिकल वियर तो हमको सबको पता है, केमिकल वियर मतलब दिस टाइप ऑफ वियर एक्वर्स when such a cutting fluid is used in the process of metal cutting which is chemically active to the material of the tool. Chemically active, chemically inert, chemically passive, ये चीज़ तो आपको सब पता ही होनी चाहिए basically. It is but obviously कि अगर आप कोई chemical use करते हो suppose, तो उसका reaction होगा but obviously. तो अगर आपने एक ऐसा जो cutting fluid use किया, कटिंग फ्लूइड हमको पता थे, कटिंग फ्लूइड सोल्यूबल ऑयल्स हो सकते हैं, केमिकल फ्लूइड हो सकते हैं, उसके बाद में वाटर है, उसके बाद में और कुछ तो भी ऐसे सेमी सॉलिड ये होते, वो भी
हम लोग यूज़ कर सकते हैं एज अ लुब्रिकेंट, एज अ कटिंग फ्लूइड, जिसका पर्पस लुब्रिकेशन भी करना है, टेम्परेचर भी रिड्यूस करना है और भी सारी चीज़ें। तो ये जो पर्टिकुलर है कि कटिंग फ्लूइड इज यूज्ड इन द प्रोसेस ऑफ मेटल कटिंग विच इज़ केमिकली एक्टिव, मतलब वो केमिकली बहुत ज़्यादा एक्टिव है। तो वो अगर केमिकली एक्टिव है तो उसका मटेरियल के साथ कुछ तो भी रिएक्शन होगा। एकदम सिंपल वर्ड्स में हमने बोले कि जैसे अगर हमने एक ऐसा मटेरियल के में कटिंग फ्लूड यूज़ किया कि जो पर्टिकुलर वर्कपीस टूल मटेरियल के साथ में कुछ तो भी रिएक्शन हो जाएंगी, तो अगर वो रिएक्शन होगा तो उसके बाद में क्या होगा, उसका केमिकल कंपोजिशन चेंज होगा। तो अगर वो केमिकल कंपोजिशन चेंज होता है, सपोज अगर वो केमिकल कंपोजिशन चेंज होगा तो मतलब टूल की प्रॉपर्टीज भी चेंज होगी। तो टूल की अगर प्रॉपर्टीज चेंज होगी, मतलब टूल की प्रॉपर्टीज क्या है, उसकी कटिंग है उसकी प्रॉपर्टी, उसकी प्रॉपर्टी है स्ट्रेंथ, उसकी प्रॉपर्टी है हार्डनेस, उसकी प्रॉपर्टी है कीननेस, शार्पनेस एंड सो मैनी थिंग्स। तो अगर टूल की प्रॉपर्टी चेंज होती तो उसका कटिंग पर इफेक्ट पड़ेगा। इसका मतलब ये हो क्या रहा, वो धीरे धीरे वियर होना शुरू होगा, वो धीरे धीरे वियर होना शुरू होगा। जैसे देखो, सपोज कोई एक मेटल है, उसको अगर अपन सपोज कोई लिक्विड में डुबाए तो वो गल गया, तो मतलब वो क्या, वो वियर होते चला गया। तो ये ऐसी चीज़ें, तो आपको जो सिलेक्ट करना है कटिंग फ्लूइड, वो आपको केमिकली इनएक्टिव, जिसका उसके साथ रिएक्शंस ना हो, जो वहाँ पे कुछ और दूसरा ही मटेरियल प्रोड्यूस ना कर दे, जिससे टूल लाइफ इफेक्ट ना हो, ऐसा भी कोई आपको कटिंग फ्लूइड यूज़ करना पड़ता। दिस इज क्लियरली द रिजल्ट ऑफ केमिकल रिएक्शन टेकिंग प्लेस बिटवीन द कटिंग फ्लूइड एंड द टूल मटेरियल, लीडिंग टू अ चेंज इन द केमिकल कंपोजिशन ऑफ द सर्फेस मटेरियल ऑफ द टूल। अगर कटिंग फ्लूइड ऐसा यूज़ किया गया जो एफिनिटी, मतलब जो पर्टिकुलर टूल मटेरियल के साथ मिक्स होके वहाँ पर कुछ तो भी रिएक्शन हो जाए उनके बीच में, और उसका केमिकल कंपोजिशन ही चेंज हो जाए, अगर वर्क टूल मटेरियल का केमिकल कंपोजिशन ही चेंज हो जाए। अब मैं सिंपल सा बताता, अगर सपोज एक ऐसा टूल हमने यूज़ किया, कटिंग फ्लूइड यूज़ किया कि जिसको हमने जैसे इंसर्ट किया तो उसने कुछ तो भी रिएक्शन बना के CO2 रिलीज कर दिया, कार्बन उसमें से रिलीज हो गया। अगर कार्बन टूल में से चला गया, मैं बार बार इसलिए बताता कार्बन क्योंकि कार्बन इज वेरी इंपॉर्टेंट फैक्टर। कार्बन की वजह से हम लोग जो ऐड करते हैं ना, हार्डनेस का जो पार्ट है वो बेसिकली कार्बन के वजह से ही आता है। तो अगर आपने उसमें सपोज कार्बन रिमूव हो गया, तो वो रिएक्शन से अगर कार्बन बाहर चला गया तो टूल की क्या होगी, टूल की हार्डनेस कम हो गई। एंड इफ द हार्डनेस ऑफ टूल फॉल सो बिलो दैट इट बिकम्स सॉफर देन द मटेरियल विच यू हैव टू कट, तो अगर वर्क पीस मटेरियल जो कट करना उससे भी अगर टूल सॉफ्ट हो गया तो देन कटिंग पॉसिबल होगा क्या? नो, इन दैट केस द कटिंग विल नॉट बी पॉसिबल। तो फिर ऐसे केस में क्या होगा, टूल वियर होना शुरू हो जाएगा क्योंकि उसका कंपोजिशन ही चेंज हो गया। एंड दिस इज वेरी इजी टू अंडरस्टैंड। सो वी हैव सीन हियर, व्हाट डू यू मीन बाय द टूल वियर, देन व्हाट आर द डिफरेंट टाइप्स, दैट इज एब्रेशन, रबिंग की वजह से जो खास तौर पे होगा, उसके बाद में एडेशन, जो टूल मटेरियल जो चिपक जाएंगे उसके ऊपर, फिर कैरी वे हो जाएगा। उसके बाद में जो हमने देखा था दिस वन, डिफ्यूजन, द ट्रांसफर ऑफ एटम्स फ्रॉम द कॉन्सेंट्रेशन ऑफ हायर टू लोअर वंस, और उसके बाद में हमने देखा था केमिकल वियर। सो दीज आर द डिफरेंट टाइप्स ऑफ वियर अ टूल विल ऑकर। इतने तो ये वियर टूल में हो सकते हैं। अब इसके अलावा भी कई ऐसी चीज़ें हो सकती, सम फैक्टर्स विच यू डू नॉट जनरली अंडरस्टैंड, कि किसी और चीज़ के वजह से भी हो सकता जो हमारे एग्जैक्टली ख्याल में नहीं आता, बट मेजरली वी क्लासीफाई द टूल वेयर इनटू दिस फोर डिफरेंट टाइप्स, कि एक तो भैया एडिशन होगा, एक तो एब्रेशन होगा, या तो फिर डिफ्यूजन हो गया, या तो फिर केमिकल वियर हो जाएगा। तो मैक्सिमम चीज़ें इसके अंदर कवर हो जाती है। सो दिस इज वॉट वी हैव सीन टूडे, द टूल वियर। तो मैं आपको फिर बताता हूँ आप लोगों को इस सब्जेक्ट के लिए क्या करना है, कि जितने भी अब तक हमने वीडियो देखे उसमें जो भी एनालिटिकल पार्ट है, थेरोटिकल पार्ट है, थेरोटिकल पार्ट को आप अच्छे से एक जगह लिख के रखो, वो आपकी नोट्स होगी। आफ्टर द कंप्लीशन ऑफ द यूनिट मैं आपको नोट्स प्रोवाइड करूंगा, सॉफ्ट कॉपी दूंगा, ताकि उसमें से आप देख सको, पढ़ सको। बट वॉट आई सपोज, वॉट आई एम एक्सपेक्टिंग यू इज, कि ये वीडियो देखने के बाद आप लोग क्या करो, ये पूरा वीडियो देखो और उसमें से की पॉइंट्स खुद होके नोट डाउन करो, वो जो डायग्राम्स है वो ड्रॉ करो, हर चीज़ समझने की कोशिश करो, क्योंकि ये सबसे सिंपलेस्ट पार्ट शुरू है। दिस इज द सिंपलेस्ट पार्ट वी आर कैरिंग नाउ, अभी जो सबसे सिंपल पार्ट है वो शुरू है, क्योंकि ये सब आपका MP मैन्युफैक्चरिंग प्रोसेसेस में हुआ है। एनालिटिकल पार्ट जब स्टार्ट होगा तो यही आपका पूरा रहेगा। सो वी हैव रिवाइज सो मेनी थिंग्स टूडे, जस्ट गो थ्रू देम, और एक बार उसको ड्रॉ करके एक अच्छे से नोट्स बना लो, चाहे शॉर्ट बनाओ लॉन्ग बनाओ, बट प्लीज लेट देम बी विथ यू। और उसके बाद फिर फ्रॉम द नेक्स्ट लेक्चर ऑनवर्ड्स वी विल गो फॉर सॉल्विंग द थिंग्स, सॉल्विंग द प्रॉब्लम्स, गोइंग फॉर डेरिवेशंस, एनालिटिकल थिंग्स एंड सो ऑन, और वहाँ पे रिजोल्यूशन ऑफ फोर्सेस, रेफरेंस फ्लेंसेज, टूल ज्योमेट्री, ये कंसेप्ट एकदम क्लियर होना चाहिए। ठीक है, ओके देन क्लास, विल स्टॉप हियर, दिस इज ऑल फॉर टूडे। We'll stop here. I'll see you in the next lecture. Till then, thank you. Jai Hind.